Hello students, myself is Parminder Singh from Prabh Kirpa Classes. Today we are going to do the chapter 8 motion. We are going to do all the questions which are there in the NCERT book. So let us start. Question number first. An object has moved through a distance. Can it have zero displacement? If yes, support your answer with an example. Answer: yes. An object can have zero displacement even when it has moved through a distance. For example, an object moves from point O to A and distance covered is 10 kilometers. Then the object travels back to point O. The total distance covered is 20 kilometers. Here the displacement is zero as the final position of the object is the same as the initial position of the object. Here one important point to note is the difference between distance and displacement. Distance is the length of the path that the object travels, whereas displacement is the shortest length between an object's starting and ending point. Displacement also tells us the direction. To clarify the difference between distance and displacement, here we have given a photograph. You will find from this photograph that when a person moves from one point to other point B, the distance traveled is much more when as compared to the displacement. तो चलो अब हम थोड़ा सा इस क्वेश्चन को समझ भी लेते हैं. इस क्वेश्चन में ये बताया गया है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट कुछ डिस्टेंस को ट्रेवल करता है तो क्या उसकी डिस्टेंस कवर करने के बाद में भी क्या उसकी जीरो डिस्प्लेसमेंट हो सकती है? अगर हाँ तो हमें उसके बारे में कोई एग्जांपल देनी है. आंसर है हाँ, अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव करता है, कोई डिस्टेंस कवर करता है, तो इसके बावजूद उसकी डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकती है. यहाँ पर एक एग्जांपल दी हुई है कि ये जो ऑब्जेक्ट है वो ओ पॉइंट से ए पॉइंट तक डिस्टेंस कवर करता है और ये डिस्टेंस होती है 10 किलोमीटर और वह ऑब्जेक्ट वापस फिर ए पॉइंट से ओ पॉइंट को ट्रेवल करता है तो इससे क्या होता है कि वो उसी पॉइंट पर आकर खड़ा हो जाता है जिस पॉइंट पर उसने शुरुआत की थी, ओ पॉइंट पर. इसलिए उसकी इनिशियल पॉइंट ऑफ ट्रेवलिंग और एंडिंग पॉइंट ऑफ ट्रेवलिंग जो है वो सेम पॉइंट है, वो ओ है. यहां पर आकर उसकी डिस्प्लेसमेंट जीरो है. इस यहां पर आपको ये भी समझने वाली बात है कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बीच में अंतर होता है. डिस्प्लेसमेंट होता है कि एक ऑब्जेक्ट ने कितना ट्रेवल किया है, वो टोटल डिस्टेंस ट्रेवल को हम डिस्टेंस में काउंट करते हैं. जबकि डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है कि एक ऑब्जेक्ट के स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट के बीच में जो शॉर्टेस्ट लेंथ होती है उसको डिस्प्लेसमेंट कहते हैं. डिस्प्लेसमेंट हमें डायरेक्शन के बारे में भी बताता है. अब हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन सेकंड. ए फार्मर मूव्स along the boundary of a square field of the side 10 meter in 40 seconds. What will be the magnitude of displacement of the farmer at the end of 2 minutes 20 seconds from his initial position? Answer: here side of the square field ABCD 10 meter. So the perimeter of the square field is 10 meter multiplied by 4, that is 40 meter. Time taken by the farmer in moving around the 10 meter square field is equal to 40 seconds. Time for journey of farmer 2 minute 20 seconds, we will change it into seconds, which will come is equal to 140 seconds. Distance is covered by the farmer in 40 seconds is equal to 40 meter. So distance covered by the farmer in 140 seconds is equal to 140 meter. Number of times the farmer moves around the square field in 140 seconds is equal to total distance divided by perimeter, which comes 3.5 times. So after 3.5 rounds, the farmer will be at point C, which is diagonally opposite to the point A. So magnitude of displacement AC is square root of 10 meter square plus 10 meter square ka under root.
So our answer will be 14.14 meter. You will also note that this displacement has been calculated as per the Pythagorean theorem, which says if a triangle is a right triangle, then the sum of the squares of the lengths of the legs is equal to the square of the length of the hypotenuse. अब हम इस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझ भी लेते हैं. इसमें बताया गया है कि एक फार्मर जो है वो अपने स्क्वायर फील्ड में की बाउंड्री के साथ साथ चलता है और इसकी एक साइड जो है फील्ड की वो 10 मीटर की है और वो जो सारी बाउंड्री कवर करता है, यानी कि वो ए पॉइंट से चलकर बी सी और डी को कवर करता हुआ जब वो ए पर वापस आता है तो उसको 40 सेकंड्स लगते हैं. अब हमने ये बताना है कि फार्मर जो है वो 2 मिनट्स और 20 सेकंड्स के बाद में अपनी इनिशियल पोजीशन से कितनी डिस्प्लेसमेंट पर होगा. इसका आंसर दिया हुआ है कि सबसे पहले हमने इस जो जो स्क्वायर है ए बी सी डी, इसका एक साइड को कैलकुलेट किया है कि एक साइड है 10 मीटर की. अब हमने इसके पेरीमीटर, पेरीमीटर क्या होता है, जो टोटल स्क्वायर है उसकी टोटल जो है उसको 4 से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका पेरीमीटर आ जाता है, वो हमारा आ गया 40 मीटर. अब जो फार्मर है उसको 40 मीटर ट्रेवल करने में 40 सेकंड्स लगे हैं. अब हमने देखना है कि वो 2 मिनट्स और 20 सेकंड्स में कितना ट्रेवल करता है. तो हम पहले हम 2 मिनट्स और 20 सेकंड्स को सेकंड्स में ट्रांसफर करते हैं और वो आ जाते हैं 140 सेकंड्स. अब हम देखते हैं कि 140 सेकंड्स में जो फार्मर है वो कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करता है. वो लगभग 3.5 टाइम्स वो उस स्क्वायर फील्ड को ट्रेवल कर पाता है. अब 3.5 राउंड्स करने के बाद, 3.5 राउंड्स को ट्रेवल करने के बाद फार्मर जो होगा, ये देखिए आप, ये यहां से शुरू होगा, ये एक पॉइंट आ गया एक राउंड. जब ये दूसरी बार चलेगा ये दूसरा राउंड आ गया, ठीक है, ये दूसरा राउंड यहां खत्म हो गया. अब ये तीसरा राउंड चलेगा, ये तीसरा राउंड भी यहां पर खत्म हो गया, पर अब उसके पास सिर्फ आधा राउंड बचा है. आधा राउंड का मतलब वो यहां से शुरू होगा ए से और सी तक ही पहुंच पाएगा. सो ए पॉइंट से चलकर वो सिर्फ सी पॉइंट तक ही पहुंच पाएगा, विच इज डायगोनली, जो कि डायगोनली ए पॉइंट के बिल्कुल भी ऑपोजिट में होगा. अब जो जो डिस्प्लेसमेंट हुई है इसको कैलकुलेट करने के लिए हम पाइथागोरस थ्योरम या पाइथागोरियन थ्योरम जो होती है उसकी हेल्प लेते हैं. जो ये हमें बताती है कि जो लेग्स होती हैं, जो जिनकी साइड छोटी होती हैं, ये आपके सामने ए डी और सी डी हैं, ये लेग्स हैं, इनको स्क्वायर रूट करके वो दूसरी साइड जो होती है वो उसका ए सी स्क्वायर आ जाता है. यहाँ पर हमने उसी हिसाब से जो है वो डिस्प्लेसमेंट को कैलकुलेट किया है. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 3, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू फॉर डिस्प्लेसमेंट. क्वेश्चन ए, डिस्प्लेसमेंट कैन नॉट बी जीरो. आंसर फॉल्स. डिस्प्लेसमेंट कैन बी जीरो व्हेन द इनिशियल एंड द फाइनल पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट इज द सेम. हमने पहले ही आपको बताया है कि जैसे सपोज करो हम एक पॉइंट से चलते हैं, ये ए पॉइंट है, ठीक है, हम यहां से बी पॉइंट को जाते हैं, फिर हम यहां से सी पॉइंट को जाते हैं, यहां से डी पॉइंट को जाते हैं, यहां से फिर ए पॉइंट को आ जाते हैं. यानी कि हम जिस पॉइंट से चले थे हम वही पॉइंट पर वापस आ गए हैं, यानी कि हमारी जो इनिशियल पोजीशन थी वही हमारी एंडिंग पोजीशन है, इसलिए यहां पर कोई भी डिस्प्लेसमेंट नहीं हुई है. प्लीज नोट, डिस्प्लेसमेंट कैन बी पॉजिटिव, नेगेटिव एंड इवन जीरो. नेक्स्ट क्वेश्चन, इट्स मैग्नीट्यूड इज ग्रेटर देन द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द ऑब्जेक्ट. इट्स मैग्नीट्यूड मीन्स मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट. आंसर इज फॉल्स. डिस्प्लेसमेंट इज द शॉर्टेस्ट मेजरेबल डिस्टेंस बिटवीन द इनिशियल एंड द फाइनल पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट. डिस्प्लेसमेंट इज लेस देन और इक्वल टू द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द ऑब्जेक्ट. यहां इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि क्या डिस्प्लेसमेंट के अंदर जो डिस्टेंस ट्रेवल होती है वो वैसे नॉर्मल डिस्टेंस ट्रेवल्ड से ज्यादा होती है. तो इसका आंसर है फॉल्स. डिस्प्लेसमेंट जो होती है वो कभी भी डिस्टेंस ट्रेवल्ड से ज्यादा नहीं हो सकती. ये हमेशा
डिस्टेंस ट्रेवल्ड के इक्वल या उससे कम ही होती है। जैसे अगर आप इस एग्जांपल को देखें, ठीक है, यहां पर आप देखेंगे कि सपोज करो यहां से कोई पर्सन ट्रेवल किया है ए से बी, बी से सी और सी से डी गया। अगर हम यहां पर लिख देते हैं कि ये इन्होंने 10 मीटर और 10 मीटर ट्रेवल किया, तो आप देखेंगे कि डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज इक्वल टू 10 प्लस 10 20 मीटर, वेयर एज डिस्प्लेसमेंट इज दिस वन विच इज वेरी मच लेस देन द डिस्टेंस ट्रेवल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिस्टिंग्विश बिटवीन स्पीड एंड वेलोसिटी। स्पीड, इट इज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय एन ऑब्जेक्ट पर यूनिट ऑफ टाइम। ऑन द अदर साइड, वेलोसिटी इज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय एन ऑब्जेक्ट इन ए पार्टिकुलर डायरेक्शन पर यूनिट ऑफ टाइम। दैट इज, इन वेलोसिटी वी टेक केयर ऑफ नॉट ओनली डिस्टेंस, वी ऑल्सो टेक केयर ऑफ डायरेक्शन। नेक्स्ट, स्पीड टेल्स अस हाउ फास्ट एन ऑब्जेक्ट मूव्स। ऑन द अदर साइड, वेलोसिटी टेल्स अस हाउ फास्ट एन ऑब्जेक्ट मूव्स एंड इन विच डायरेक्शन। थर्ड, स्पीड इज ए स्केलर क्वांटिटी, इट हैज ओनली मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड मीन्स डिस्टेंस ओनली। ऑन द अदर साइड, वेलोसिटी इज ए वेक्टर क्वांटिटी, इट हैज मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन, डिस्टेंस प्लस डायरेक्शन। एवरेज स्पीड ऑफ ए मूविंग ऑब्जेक्ट कैन नॉट बी जीरो। ऑन द अदर साइड, एवरेज वेलोसिटी ऑफ ए मूविंग ऑब्जेक्ट कैन बी जीरो। फिफ्थ, स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज ऑलवेज पॉजिटिव, स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट कैन नेवर बी नेगेटिव। ऑन द अदर साइड, वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन टू, अंडर व्हाट कंडीशन इज द मैग्नीट्यूड ऑफ एवरेज वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट इक्वल टू इट्स एवरेज स्पीड। आंसर, द मैग्नीट्यूड ऑफ एवरेज वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज इक्वल टू इट्स एवरेज स्पीड व्हेन द ऑब्जेक्ट मूव्स इन अ स्ट्रेट लाइन विदाउट चेंजिंग इट्स डायरेक्शन। We are giving here below just the explanation of this point so that this question answer is very clear to you. A car moves from point A to B in 1 hour. Here time taken is 1 hour. Distance traveled is 10 km. Speed shows only magnitude, distance covered only. Velocity shows magnitude, that is distance as well as direction. Average speed is equal to distance traveled oblique time is equal to 10 km per hour. Magnitude of average velocity over time is equal to magnitude of displacement over time 10 km per hour. अब हम इस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझ भी लेते हैं। हमारे पास क्वेश्चन है कि वो कौन सी कंडीशन है जिसमें एवरेज वेलोसिटी या एवरेज स्पीड जो होती है किसी भी ऑब्जेक्ट की, उसके मैग्नीट्यूड में कोई भी डिफरेंस नहीं होता, यानी कि दोनों सेम होते हैं। आंसर है कि किसी भी ऑब्जेक्ट की एवरेज वेलोसिटी और एवरेज स्पीड के मैग्नीट्यूड जो होता है वो इक्वल होता है, जबकि वो ऑब्जेक्ट एक स्ट्रेट लाइन में बिना किसी डायरेक्शन को चेंज किया हुए मूव करता है। इसको क्लैरिफाई करने के लिए यहाँ एक एग्जाम्पल दी हुई है कि एक कार जो है वो ए पॉइंट से बी पॉइंट को मूव करती है 1 hour में, और वो डिस्टेंस ट्रेवल करती है 10 km। अगर हम स्पीड की बात करें, स्पीड शोज ओनली डिस्टेंस। ऑन द अदर साइड, वेलोसिटी शोज डिस्टेंस एज वेल एज डायरेक्शन। सो एवरेज स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस ट्रेवल बाय टाइम, आंसर इज 10 km पर आवर, और मैग्नीट्यूड इज ऑल्सो द डिस्टेंस। सो डिस्टेंस ऑफ एवरेज वेलोसिटी, magnitude of average velocity over time is equal to magnitude of displacement over time is equal to 10 km. Question 3, what does the odometer of an automobile measure? Answer, the odometer or odograph of an automobile measures the distance traveled by the vehicle. Fourth, what does the path of an object look like when it is in uniform motion? Answer, the path of an object looks like straight line when it is in uniform
motion. Question 5th. During an experiment, a signal from a spaceship reached the ground station in 5 minutes. What was the distance of the spaceship from the ground station? The signal travels at the speed of light, that is 3 multiplied by 10 power 8 meter per second. Answer. Here time given is 5 minutes, that is 300 seconds. Speed is given as 3 into 10 power 8 meter per second. Distance is speed multiplied by time. So answer is 9 multiplied by 10 power 10 meter. इस क्वेश्चन में हमें बताया गया है कि एक एक्सपेरिमेंट में ये पाया गया कि स्पेसशिप से जो सिग्नल ग्राउंड स्टेशन को आ रहा है वो 5 मिनट्स में आता है। अब हमने ये देखना है कि स्पेसशिप की डिस्टेंस जो है वो ग्राउंड स्टेशन से कितनी है, सिग्नल जो है उसकी स्पीड हमें बता दी गई है। ठीक है, यहां पर हमें टाइम का पता है, स्पीड का पता है, और डिस्टेंस का फार्मूला होता है स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम। तो हम स्पीड को मल्टीप्लाई करते हैं टाइम से और हमारा आंसर आ जाता है। इन दिस क्वेश्चन वी हैव बीन गिवन टाइम एज वेल एज स्पीड एंड वी आर सिंपली टू कैलकुलेट द डिस्टेंस बाय मल्टीप्लाइंग स्पीड एंड टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन 1, व्हेन विल यू से ए बॉडी इज इन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, सेकंड नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। आंसर, when a body travels in a straight line and its velocity increases or decreases by equal amounts in equal intervals of time, then the body is in uniform acceleration. The motion of a freely falling body is an example of uniformly accelerating motion. This uniform acceleration has been shown in this picture where the body is covering equal distance in equal interval of time. On the other hand, when the velocity of a body changes by unequal amount in equal intervals of time, then the body is in non-uniform acceleration. For example, if a car traveling along a straight road increases its speed by unequal amount in equal intervals of time, then the car is in said to be moving with non-uniform acceleration. Here, this side shows non-uniform acceleration where the velocity of the car is changing in equal intervals of time. यहाँ इस question में हमें ये बताना है कि कब कोई भी object जो है वो uniform acceleration में होता है या non-uniform acceleration में होता है। तो इसका answer है कि अगर एक body straight line में travel करती है और उसकी velocity जो है वो इक्वल अमाउंट में इंक्रीज या डिक्रीज होती है और वे तब डिक्रीज या इंक्रीज होती है और उसके जबकि वो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम को ले रही है तो उस बॉडी को हम यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में कहते हैं। अगर कोई भी बॉडी फ्रीली फॉल करती है एयर में से तो इसको यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन में कहते हैं। यहाँ पर आप इस साइड में देखेंगे कि बॉडी जो है वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में है क्योंकि वो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है। और दूसरी तरफ इस पिक्चर में दिखाया गया है कि जो ऑब्जेक्ट है वो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में जो उसकी वेलोसिटी है वो चेंज होती जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन 2, ए बस डिक्रीजेस इट्स स्पीड फ्रॉम 80 किलोमीटर पर आवर टू 60 किलोमीटर पर आवर इन 5 सेकेंड्स। Find the acceleration of the bus. Answer, initial speed of the bus u is equal to 80 km per hour. Final speed of the bus is 60 km per hour. As the speed of the bus has decreased, so here the time taken is given as 5 seconds. Since time is given here in seconds, we have to convert the above figure किलोमीटर पर आवर, वी हैव टू कन्वर्ट द फिगर्स इनटू मीटर पर सेकंड। हियर द फार्मूला फॉर कन्वर्टिंग द फिगर्स ऑफ किलोमीटर पर आवर इनटू मीटर पर सेकंड इज गिवन एज इन शोन हियर। सो इनिशियल वेलोसिटी वी हैव बीन गिवन एज 80 किलोमीटर पर आवर, वी विल मल्टीप्लाई इट बाय 5 ओवर 18
and the inertial velocity will come into meter per second. In the same way, we will calculate the final velocity, which is here given in kilometer per hour as 60 kilometer per hour. We will multiply it by 5/18 and the final velocity will come as converted into meter per second. We calculate now the acceleration of the bus. The formula is final velocity minus initial velocity divided by time. So we will find that the acceleration is given in minus. Acceleration is given in minus because here the speed has decreased. So the acceleration is given in minus. तो हम थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन भी कर देते हैं. इस क्वेश्चन में हमें बताया गया है कि एक बस की स्पीड जो है वो 80 किलोमीटर से 60 किलोमीटर तक डिक्रीज की गई है और इस स्पीड को कम करने में 5 सेकंड्स का समय लगा है और हमें एक्सेलरेशन बस की ढूंढनी है. यहाँ पर आप देखेंगे कि शुरुआत में जो है इसकी स्पीड है बस की वो 80 किलोमीटर है. सो यू जो है वो 80 किलोमीटर है और जो फाइनल स्पीड है वो 60 किलोमीटर है. इसलिए v की वैल्यू जो है 60 किलोमीटर आ गई. हमें टाइम जो है 5 सेकंड्स का दिया हुआ है. यहां पर जो पिक्चर में आपको बताया गया है कि ये जो फिगर्स आपको दी हुई हैं ये आपको किलोमीटर पर आवर में दी हुई हैं. वी इसलिए हम इन फिगर्स को, ये जो दो फिगर्स हैं ऊपर वाली, इन दोनों फिगर्स को हम कन्वर्ट करेंगे मीटर पर सेकंड में. इसका जो फार्मूला है ये आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ है कि हम किलोमीटर को 1000 मीटर से मल्टीप्लाई करते हैं और आप जानते ही हैं कि 1 आवर में 3600 सेकंड्स होते हैं. इसलिए जब हम 1 किलोमीटर ओवर 1 आवर को मीटर पर सेकंड में ट्रांसफर करना है या कन्वर्ट करना है तो हम उस फिगर को 5/18 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और हमारी जो फिगर्स हैं वो मीटर पर सेकंड में आ जाती हैं. यहाँ पर हमने इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी को 5/18 से मल्टीप्लाई करके मीटर पर सेकंड में कैलकुलेट कर लिया है और अब हम एक्सेलरेशन को फाइंड आउट करते हैं फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी डिवाइडेड बाय टाइम से और हम देखते हैं कि हमारा आंसर माइनस में आता है. वो इसलिए माइनस में आ रहा है क्योंकि यहाँ पर जो स्पीड है वो कम हो रही है, वेलोसिटी जो है वो डिक्रीज हो रही है, इसलिए एक्सेलरेशन का जो आंसर है हमारा वो माइनस में आ रहा है. नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड, ए ट्रेन ट्रेवलिंग फ्रॉम ए रेलवे स्टेशन एंड मूविंग विद ए यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन अटेन्स ए स्पीड ऑफ 40 किलोमीटर पर आवर इन 10 मिनट्स, फाइंड इट्स एक्सेलरेशन. आंसर, सिंस द ट्रेन स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट its initial speed is equal to 0 km per hour. Final speed of the train is equal to 40 km per hour. Here we have given time as 10 minutes. We will convert it into seconds, which is equal to 600 seconds. Since the time taken is in seconds, we have to convert the initial and final speed from kilometer per hour into meter per second. For this purpose, as already told in the previous question, we have to multiply the figures of kilometer per hour by 5/18. So initial velocity jo hai, you can find that initial velocity is calculated by measuring each figure by 5/18 and here is the initial velocity which has come into meter per second. In the same way, we calculate the final velocity by multiplying the kilometer per hour figures by 5/18 and the result is in meter per second. Then we find the acceleration as final velocity minus initial velocity divided by time and here is the answer before us. Hum is question ko thoda samay lete hain कि एक ट्रेन जो है वो एक रेलवे स्टेशन से चलना शुरू हुई है और वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के साथ चलती चलती उसने स्पीड जो है 40 किलोमीटर पर आवर की अटेन कर ली है और इस स्पीड को अटेन करने में उसको 10 मिनट्स का समय लगा है. हमने एक्सेलरेशन को ढूंढना है. आंसर है कि जब ट्रेन स्टार्ट होती है तो वह पहले रेस्ट में होती है, उसकी इनिशियल स्पीड
जीरो होती है तो हमारी जो इनिशियल वेलोसिटी है वो जीरो आएगी। अब जो स्पीड है उसने पकड़ ली है और उसकी स्पीड जो है वो 40 किलोमीटर पर आवर पर आ गई है, तो यहाँ पर हमारी फाइनल वेलोसिटी 40 किलोमीटर पर आवर हो गई। अब इस ट्रेन ने जो ये स्पीड अटेन की है 40 किलोमीटर पर आवर, वो 10 मिनट्स में अटेन की है। इसका मीनिंग है कि उसने 600 सेकंड्स लिए हैं। अब हमने टाइम को सेकंड्स में कन्वर्ट कर लिया है, पर जो हमें यहाँ पर इनिशियल स्पीड और फाइनल स्पीड दी हुई है वो किलोमीटर पर आवर में दी हुई है। हम इन फिगर्स को भी मीटर पर सेकंड्स में कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए हमको इन फिगर्स को इनिशियल वेलोसिटी या इनिशियल स्पीड और फाइनल स्पीड जो है, इन फिगर्स को हमको 5/18 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे कि हमने पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था, फार्मूला बताया था कि किलोमीटर पर आवर को हमने अगर मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो हमको उस फिगर को 5/18 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। इस तरह हम इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हैं और बाद में एक्सेलरेशन को कैलकुलेट करने के लिए फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी डिवाइडेड बाय टाइम करते हैं और हमारे पास जो है वो एक्सेलरेशन की फिगर्स आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फर्स्ट, व्हाट इज द नेचर ऑफ द डिस्टेंस टाइम ग्राफ फॉर यूनिफॉर्म एंड नॉन यूनिफॉर्म मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट। आंसर, the distance time graph for uniform motion is straight line as shown in figure 1. Here this is the figure 1 which is showing uniform motion. The distance time graph for non-uniform motion is a curve having increasing or decreasing slope. Here you can see the slope is increasing, here the slope is decreasing. These two figures are showing non-uniform motion. Here the speed is increasing with time, here the speed is decreasing with time. अब हमारे पास question है कि distance time graph की nature जो है वो क्या होगी अगर जो object है uniform या non-uniform motion में होगा। तो हमारा answer है कि distance time graph जो है, अगर जो object uniform motion में होगा तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो होगा वो एक स्ट्रेट लाइन जैसा होगा, और अगर ऑब्जेक्ट नॉन यूनिफॉर्म मोशन में होगा तो जो ऑब्जेक्ट की जो ये जो स्लोप आपको नजर आ रही है कर्व की, ये इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग में स्लोप में होगी जैसा इस पिक्चर में आपको दिखाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड, व्हाट कैन यू से अबाउट द मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट whose distance time graph is a straight line parallel to time axis. In this case, the graph looks like as has been shown in this picture. Here, distance traveled is parallel to the time axis. When the distance time graph is a straight line parallel to the time axis, it means that the distance of the object remains the same and not changing with time. So the object is not moving at any time, so the object is at rest. In other words, we can also say that if we find that here it is 1 kilometer, is 1 second is has traveled, the object is 1 kilometer away. If we come here, it is suppose it is 2 hours, the object is again standing there. If we come again here, the time is suppose here 3 hours, the object is again at the same point. So the object is not moving from its place. Even when the time is passing, the distance of the object from its original place is the same. So the object is not moving at all. इस क्वेश्चन को हम थोड़ा सा समझ भी लेते हैं कि अगर डिस्टेंस टाइम ग्राफ में जो ऑब्जेक्ट का मोशन है वो एक स्ट्रेट लाइन की तरह है तो ये क्या दर्शाता है। अगर हम इस पिक्चर की बात करें तो ये हम ऐसी पिक्चर हमें जैसी शो होगी, इसमें दिखाया गया है कि जो हमारी डिस्टेंस की लाइन है वो टाइम एक्सिस के पैरेलल में है। यानी कि इन अदर वर्ड्स अगर हम कहें कि जैसे जैसे टाइम पास होता जा रहा है, जैसे सपोज करो यहाँ पर 1 आवर है, यहाँ पर 2 आवर है, यहाँ पर 3 आवर है, पर डिस्टेंस जो है ऑब्जेक्ट की वो सेम ही रह रही है, इसका मतलब कि वो ऑब्जेक्ट अपनी डिस्टेंस से नहीं हट रहा, वो जिस डिस्टेंस पर खड़ा है
वो उतनी डिस्टेंस पर ही रह रहा है, वो अपनी डिस्टेंस से मूव नहीं कर रहा, इज नॉट मूविंग इवन व्हेन द टाइम इज चेंजिंग, सो ऑब्जेक्ट जो है वो रेस्ट पर है। क्वेश्चन थ्री, क्वेश्चन थ्री, व्हाट कैन यू से अबाउट द मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट इफ इट्स स्पीड टाइम ग्राफ इज ए स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू टाइम एक्सिस। आंसर, इन दिस केस द ग्राफ लुक्स लाइक एज गिवन बिलो। व्हेन द स्पीड टाइम ग्राफ इज ए स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू टाइम एक्सिस, इट मींस दैट द स्पीड रिमेन्स द सेम एट एनी टाइम, दैट इज द ऑब्जेक्ट ट्रेवल्स इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ time along the straight line, so the object is in uniform motion। अब हमारे सामने question है कि आप किसी object के motion के बारे में क्या कहेंगे जबकि उसका speed time graph ये show कर रहा है कि जो उसकी speed time graph की जो line है वो straight line है जो कि time axis के parallel में है। यहाँ आपको देख रहे हैं picture में कि speed time graph की जो axis है ये वाली, ये टाइम एक्सिस के पैरेलल में है। इन इस केस में आप देखेंगे कि स्पीड जो है, आप देख रहे हैं इस पिक्चर में स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर ही रह रही है, चाहे टाइम 1 आवर है, चाहे 2 आवर है, चाहे 3 आवर है, टाइम चेंज होता जा रहा है पर स्पीड सेम है, यानी कि द ऑब्जेक्ट इज मूविंग एट द सेम स्पीड इवन द टाइम इज इंक्रीजिंग। ठीक है, सो द वी कैन ओनली से दैट द ऑब्जेक्ट इज इन यूनिफॉर्म मोशन, इट इज ट्रेवलिंग एट द सेम स्पीड इररेस्पेक्टिव ऑफ द टाइम। क्वेश्चन फोर, व्हाट इज द क्वांटिटी विच इज मेजर्ड बाय द एरिया ऑक्यूपाइड बिलो द वेलोसिटी टाइम ग्राफ। आंसर, डिस्टेंस कवर्ड बाय एन ऑब्जेक्ट इज इन ए गिवन इंटरवल ऑफ टाइम इज मेजर्ड बाय द एरिया ऑक्यूपाइड बिलो द वेलोसिटी टाइम ग्राफ। इफ द ऑब्जेक्ट इज मूविंग विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी, द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय इट बिटवीन टाइम t1 एंड टाइम t2 वुड बी रिप्रेजेंटेड बाय द एरिया ABCD इन द वेलोसिटी टाइम ग्राफ। हियर वी फाइंड s मींस डिस्टेंस इज एरिया ABCD एज हैज बीन शोन इन द फिगर ABCD। Area of rectangle ABCD is velocity into time multiplied by time. Here we multiply AB with BC. That is, we multiply base into height. इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि कौन सी क्वांटिटी है जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ के अंदर जो एरिया होता है उसके नीचे, वेलोसिटी टाइम ग्राफ के नीचे जो एरिया है उससे कौन सी क्वांटिटी मेजर होती है। तो हमारा आंसर है कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो होता है उसके नीचे जो एरिया होता है वो हमें डिस्टेंस को शो करता है। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ ट्रेवल कर रहा है यानी कि उसकी स्पीड एक जैसी है, इट इज नॉट चेंजिंग विद टाइम, देन द डिस्टेंस ट्रेवल्ड जो होगी बाई द ऑब्जेक्ट विल बी शोन बाई द एरिया अंडर दिस वेलोसिटी टाइम ग्राफ। हियर वी कैन सी दैट द डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज बाई द ऑब्जेक्ट इन टाइम t1 एंड टाइम t2 इज द एरिया ऑफ रेक्टेंगल ABCD जो कि हम कैलकुलेट कर सकते हैं हाइट मल्टीप्लाइड बाय ब्रेथ करके और वेलोसिटी को टाइम के साथ मल्टीप्लाई करके। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, ए बस स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट मूव्स विद ए यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ऑफ 0.1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर फॉर 2 मिनट्स। फाइंड ए स्पीड अक्वायर्ड, बी द क्यू डिस्टेंस ट्रेवल्ड। Answer, as the bus has started from rest, its initial velocity is 0.
we have been given acceleration which is 0.1 meter per second square. We have also been given time which is 2 minutes, that is 120 seconds. We find that the speed has been acquired, that is final velocity. We have to find out, we know final velocity is equal to u plus at. For this purpose, you should always remember the equations of motion. Here we have been given three equations of motion. You will have to remember these three equations and it will always be helpful for you. So we will find out the distance traveled. Here we have calculated the speed acquired with the help of the first equation of motion, because we have with us initial velocity, we also have with us acceleration, we also have time with us. So final velocity can be calculated with these figures. Now we are to calculate the distance traveled. Distance traveled, we can calculate it with the second equation of motion which is given here, and we will apply the relevant figures and the answer will come as 720 meter. इस क्वेश्चन में हमें बताया गया है कि एक बस जो है वो रेस्ट से शुरू हुई है और उसने 2 मिनट्स में यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन जो है वो 0.1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का अटेन कर लिया है. हमने स्पीड और डिस्टेंस को कैलकुलेट करना है. हमने ये देखा है कि यहाँ पर जो बस है वो रेस्ट से शुरू हुई है, यानी कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो जीरो है. अब हमें एक्सेलरेशन दिया हुआ है, टाइम भी हमें दे दिया गया है 2 मिनट्स. अब हम इसको हम सेकंड्स में कन्वर्ट करते हैं. अब हमने इस क्वेश्चन में 2 थिंग्स देखनी है कि क्या है, एक स्पीड कितनी अक्वायर की है और एक हमने डिस्टेंस को जो उसने ट्रेवल की है बस ने उसको फाइंड आउट करना है. इसके लिए हमें जो 3 इक्वेशंस ऑफ मोशन है इसको हमने रिमेम्बर करना है. हमें यहाँ पर आप देखेंगे यू दिया हुआ है, ए दिया हुआ है और टी दिया हुआ है. हमने फाइंड आउट करना है वी, यानी कि फाइनल वेलोसिटी को फाइंड आउट करना है. तो इसके लिए हम फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करते हैं और हमारे पास आंसर आ जाता है 12 मिनट पर सेकेंड. और दूसरा है हमने डिस्टेंस ट्रेवल्ड को कैलकुलेट करना है. यहाँ पर आप देखते हैं कि हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी भी है, टाइम भी दिया हुआ है, हमारे पास एक्सेलरेशन भी है और फाइनल वेलोसिटी भी हमारे पास है. तो अब हमने जो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन है उसको अप्लाई करके हम डिस्टेंस ट्रेवल्ड को फाइंड आउट कर सकते हैं. नेक्स्ट है, ए ट्रेन इज ट्रेवलिंग एट स्पीड ऑफ 90 किलोमीटर पर आवर, ब्रेक्स अप्लाइड सो एज टू प्रोड्यूस ए यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ऑफ -0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, फाइंड हाउ फार द ट्रेन विल गो बिफोर इट इज ब्रॉट टू रेस्ट. आंसर, हियर इनिशियल वेलोसिटी इज गिवन एज 90 किलोमीटर पर आवर. वी विल कन्वर्ट दीज फिगर्स इन टू मीटर पर सेकेंड by multiplying the relevant figures by 5/18. Here is the formula for conversion of given. We have to remember that whenever we want to convert the figures of kilometer per hour into meter per second, we will have to multiply the relevant figures by 5/18. When the brakes have been applied in this case and the train has been brought into rest, so the final velocity is 0. Acceleration has been given as in minus because the brakes have been applied and the velocity is decreasing. So here the acceleration is in minus. We have to find out the distance traveled before the train comes to rest. Here we will just you to remember 3 equations of motion and you will see that we have with us the value of u, we have with us acceleration. So you can use the 3rd equation of motion to find out
the distance traveled, you will use this formula of third equation of motion and you will find out the relevant answer of 6 to 5 meter. That is the distance traveled by the train before coming to rest. अब हम इसको थोड़ा सा हिंदी में समझ लेते हैं कि एक ट्रेन 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, उस ट्रेन को ब्रेक्स अप्लाई किए गए हैं और उस ट्रेन ने यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन जो है वो -0.5 मीटर पर सेकंड का अटेन किया है और अब वो ट्रेन जो है वो रेस्ट में आ गई है। हमने ये फाइंड आउट करना है कि वो ट्रेन ने रेस्ट में आने के लिए कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की है। हम यहाँ देखते हैं कि क्योंकि एक ट्रेन 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, यानी कि हमें यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है किलोमीटर पर आवर्स में। अब हम इस फिगर्स को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हैं बाय मल्टीप्लाइंग इट बाय 5/18। हमें यहाँ पर किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में ट्रांसफर करने का जो फार्मूला है रिमेम्बर करना है। हमें जो रेलिवेंट फिगर्स होती हैं उनको 5/18 से मल्टीप्लाई करना होता है, इससे किलोमीटर पर आवर की फिगर जो है वो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाती है। इस केस में ब्रेक्स लगाई गई हैं और ट्रेन को रेस्ट में लेकर आया गया है, इसलिए जो फाइनल वेलोसिटी है वो जीरो है। एक्सेलरेशन जो है हमारे पास माइनस में दिया हुआ है क्योंकि यहाँ पर वेलोसिटी कम हुई है, स्पीड को कम किया गया है और उसको रेस्ट में लेकर आया गया है, इसलिए हमने यहाँ पर स्पीड को कैलकुलेट करना है। इस स्पीड को और डिस्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए हम ये आपको सजेस्ट करते हैं कि आपको हमेशा थ्री इक्वेशंस ऑफ मोशन को रिमेंबर करना है। इसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके पास यू की वैल्यू है, आपके पास वी की वैल्यू है, ठीक है, तो आपके पास ए की वैल्यू भी है, तो आपने एस को फाइंड आउट करना है, यानी कि डिस्टेंस ट्रेवल को फाइंड आउट करना है, जिसके लिए आप यहाँ पर थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन को अप्लाई कर सकते हैं और आपके पास आंसर जो है वो 6 to 5 मीटर आ जाएगा, यानी कि जो ट्रेन है वो 6 to 5 मीटर ट्रेन चलकर ही रेस्ट में आएगी जब आप ब्रेक्स को अप्लाई करेंगे। अब आपके पास थर्ड क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन थर्ड। ए ट्रॉली व्हाइल गोइंग डाउन एन इंक्लाइंड प्लेन हैज एन एक्सेलरेशन ऑफ 2 centimeters पर सेकेंड स्क्वायर, व्हाट विल बी इट्स वेलोसिटी 3 seconds आफ्टर द स्टार्ट। हियर एक्सेलरेशन इज गिवन एज 2 centimeters पर सेकेंड स्क्वायर, हियर इनिशियल वेलोसिटी इज 0, टाइम इज गिवन एज 3 seconds, we have to find out the final velocity. As already suggested, we should always remember the three equations of motion. Here we have been given acceleration, we have been given initial velocity, we have before us time. We can find out final velocity by applying the first formula of equation of motion and the answer is before us. अब आपके सामने ये question है कि एक ट्रॉली है वो इंक्लाइंड प्लेन से नीचे आ रही है, ऊपर से नीचे की तरफ, और उसका एक्सेलरेशन जो है वो 2 centimeters पर सेकंड स्क्वायर है। अब आपने उसकी वेलोसिटी जो है वो स्टार्ट होने के 3 seconds के बाद में बतानी है। आप यहां पर देखेंगे कि आपको एक्सेलरेशन दिया हुआ है, इनिशियल वेलोसिटी जो है जब ट्रॉली ऊपर से चलेगी उसकी इनिशियल वेलोसिटी 0 होगी, और यहां पर टाइम जो है वो 3 seconds दिया हुआ है। हमें फाइनल वेलोसिटी को ढूंढना है जो कि 3 seconds के बाद में होगी। अब हमने यहाँ पर जो 3 equations ऑफ मोशन है उसको हमेशा याद रखना है और उसी फार्मूले को जो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन है उसको अप्लाई करके हम फाइनल वेलोसिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं। नाउ वी हैव फॉर अस क्वेश्चन नंबर 4th। ए रेसिंग कार हैज ए यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ऑफ 4 meters पर सेकेंड स्क्वायर, what distance will it cover in 10 seconds after start? Here acceleration is given as 4 meter per second square, time is given as 10 seconds, we have to find out the distance covered, initial velocity is 0. To find out distance covered, that is s, we have to remember the 3 equations of motion which will not be there in the exam paper, we will have to remember this. So by applying the second equation of motion
we can find out the distance covered as we have with us acceleration, time and initial velocity. इस क्वेश्चन में हमें बताया गया है कि एक यूनिक एक रेसिंग कार जो है वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन पर चल रही है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, वो स्टार्ट होने के 4-10 सेकंड्स के बाद में कितनी डिस्टेंस कवर कर लेगी। यहां पर आप देखेंगे कि यहां पर आपको एक्सेलरेशन दिया हुआ है, आपको टाइम भी दिया हुआ है। यहां पर आप देखेंगे कि आपने ढूंढना है कि स्टार्ट होने के 10 सेकंड्स के बाद में वो कितनी डिस्टेंस ट्रैवल करेगी, यानी कि जब वो स्टार्ट हुई उसकी इनिशियल वेलोसिटी, यानी कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी 0 है, ठीक है। तो आप यहां पर एक्सेलरेशन भी आपको आ गया, टाइम भी आ गया, इनिशियल वेलोसिटी भी आपको पता लग गई, आपको डिस्टेंस ट्रेवल्ड का पता लगाना है, जिसके लिए आप 3 इक्वेशन ऑफ मोशन को हमेशा याद रखें। यहां पर आपने सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन को अप्लाई करना है, आपके पास जो भी फिगर्स होती हैं आपने उसी फिगर्स के हिसाब से डिसाइड करना है कि कौन सी इक्वेशन ऑफ मोशन जो है वो इस केस में पार्टिकुलर क्वेश्चन में अप्लाई होगी, ठीक है। और आप उस जो है सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन को अप्लाई करके आप अपना आंसर कैलकुलेट कर लेंगे जो कि आपके सामने 200 मीटर आएगा। हमारे पास क्वेश्चन फिफ्थ है, वी कम टू क्वेश्चन फिफ्थ। ए स्टोन इज थ्रोन वर्टिकली अप अपवर्ड डायरेक्शन विद ए वेलोसिटी ऑफ 5 मीटर पर सेकंड। इफ द एक्सेलरेशन ऑफ द स्टोन ड्यूरिंग इट्स मोशन इज 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, व्हाट विल बी द हाइट अटेन्ड बाय द स्टोन एंड हाउ मच विल इट टेक टू रीच देयर। हियर इनिशियल वेलोसिटी इज गिवन एज 5 मीटर पर सेकंड। एज द स्टोन हैज बीन थ्रोन इन द अपवर्ड डायरेक्शन, सो आफ्टर गोइंग अटेनिंग ए मैक्सिमम हाइट its velocity will come zero, so the final velocity will be zero at when it reaches at its maximum height. So when the stone is in upward direction and against the gravity of the earth, when the stone is thrown upward, it is moving against the gravity of the earth, the acceleration will be in negative. So the acceleration is given in negative. Height is attained by the stone which we have to calculate, and we will also have to calculate the time taken by the stone to attain that height. For calculating the height attained, that is the distance traveled by the stone, or to calculate the time, we will have to take the help of 3 equations of motion. As suggested already, we will have to remember the 3 equations of motion. And from the figures given in this question, we will first find out the distance traveled, that is s, and it will come as 1.25. We will, for this purpose, we will use the third equation of motion to find out the time. We will have to use the first equation of motion. First we will write this first equation of motion, and after that, from that we will find out how we will can calculate the time from this equation, and the result is before you. Is question mein aapko bataya gaya hai ki ek stone ko upar ki taraf upward direction mein fenka gaya hai aur uski velocity hai 5 मीटर पर सेकंड, और जब स्टोन जो है वो अपनी मोशन में है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, उसकी जो एक्सेलरेशन है वो 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। अब हमने ये फाइंड आउट करना है कि उस स्टोन ने कितनी हाइट अटेन की और उसने कितना टाइम लिया। सो वी फाइंड आउट दैट व्हेन the stone is thrown upward, its initial velocity is 5 meter per second square. जब वो stone कुछ height attain कर लेता है, वो अपनी maximum height पर चला जाता है, पर वहां पर जाकर उसकी final velocity जो है,
वो जीरो हो जाती है और वो फिर बाद में वो नीचे की तरफ आना शुरू हो जाता है, क्योंकि उस पर ग्रेविटी ऑफ अर्थ अप्लाई होती है और वो धरती की तरफ आना शुरू हो जाता है। अब हमने यहाँ ये फाइंड आउट करना है कि वो उसने कितनी हाइट अटेन की और उस हाइट को अटेन करने में उसको कितना समय लगा। इस दोनों हाइट और टाइम को फाइंड आउट करने के लिए हमें 3 क्वेश्चन ऑफ मोशन की हेल्प लेनी पड़ेगी। सबसे पहले हम जो है वो डिस्टेंस ट्रेवल को फाइंड आउट करते हैं, जिसके लिए हमने 3rd इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज किया है। और जब हमने टाइम को फाइंड आउट करना है तो उसके लिए हमने 1st इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, राइट ए नोट ऑन इक्वेशंस ऑफ मोशन। आंसर, व्हेन एन ऑब्जेक्ट मूव्स अलोंग ए स्ट्रेट लाइन विद यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, इट इज पॉसिबल टू रिलेट इट्स वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, डिस्टेंस कवर्ड एंड टाइम टेकन बाय ए सेट ऑफ इक्वेशंस विच आर नोन एज इक्वेशंस ऑफ मोशन। ए सेट ऑफ 3 इक्वेशंस इज गिवन हियर। हियर यू कैन सी दैट यू रिप्रेजेंट्स इनिशियल वेलोसिटी, वी रिप्रेजेंट द फाइनल वेलोसिटी, एस रिप्रेजेंट्स द डिस्टेंस ट्रेवल्ड एंड टी इज द टाइम टेकन। These formulas are not applicable for all moving bodies. This set of equations is to be used only when the object moves in a straight line with uniform acceleration. That is, when the speed of the object increases at uniform rate or decreases at uniform rate. If the object moves at the constant speed, its acceleration is zero, and the distance covered is equal to speed multiplied by time. Please note that the acceleration due to earth gravity is taken as 9.8 meter per second square or approximately 10 meter per second square. If the object is moving upward, its initial velocity is more than zero. Because we are throwing the ball in the upward direction, the initial velocity cannot be zero. But when it has reached its this place, here the final velocity is zero and the acceleration is in minus, because it is acting against the gravity of the earth. Here displacement is upward. If the object is moving downward, here the ball is at rest, comes to rest. Here the initial velocity is zero. When it comes here, the final velocity is more than zero. Acceleration is 10 meter per second square and the displacement is downward. Next, an athlete completes one round of a circular track of diameter 200 meter in 10 seconds. What will be the distance covered and displacement at the end of 2 minutes 20 seconds? Answer. Diameter of the circular track 200 meter, which is given in this question. From this you can calculate radius. That is, this is the radius, which is diameter divided by 2. It is 100 meter. Here we have been given in this question that the time taken by the athlete to complete one round is 40 seconds. Total time athlete moves is 2 minutes 20 seconds. We will convert it into seconds, which comes is equal to 140 seconds. We know that the distance covered by the athlete in 40 seconds is equal to one round, and one round is equal to one circumference of the circle, that is equal to 2 pi r. Here we know the value of r, we will apply it, and the distance covered in 40 seconds is equal to 200 pi meter. Now we will calculate the distance covered in 140 seconds, which comes is equal to 2200 meter. Note that the distance and the displacement are two different terms.
that appear to be identical but have different meanings. Distance is the length of the path that the object travels, whereas displacement is the shortest length between an object's starting and ending point. Displacement also tells us the direction. It is given that the athlete takes 40 seconds to cover one round and he has run for 140 seconds. So the rounds completed in 40 seconds is 1. That is, if it starts from point A, travels to point B and again comes to point A, it takes him 40 seconds. That is, he completes one round in 40 seconds. We will find out how much rounds he travels in 140 seconds, which is equal to 3.5. For each completed round, the displacement is 0. That is, when he travels from point A to point B and again to point A, one round is complete, the displacement is 0. After 3 complete rounds, displacement is 0. The net displacement of the athletes is in 20 seconds only, because in 120 seconds, he has traveled 3 rounds. He has completed 3 rounds of the circle. And only the displacement is only for the 20 seconds. In this 20 seconds, he will move only from point A to point B. That is, he moves at the opposite end of its initial position. Initial position is A and the last position will be point B. Therefore, if he started from point A, after 140 seconds, he will be point at B. Thus, displacement is equal to straight line from point A to point B. That is, diameter of the circle track is equal to 200 meter is the displacement. इस क्वेश्चन में ये बताया गया है कि एक एथलीट जो है वो एक राउंड जो है सर्कुलर ट्रैक को उसको कंप्लीट करता है 40 सेकंड्स में, और उस सर्कुलर ट्रैक का जो डायमीटर है वो 200 मीटर है। अब हमने ये देखना है कि अगर वो एथलीट 2 मिनट्स और 20 सेकंड्स ट्रैवल करता है तो उसने कितनी डिस्टेंस ट्रैवल की या उसकी डिस्प्लेसमेंट कितनी हुई। आप देखेंगे कि इस क्वेश्चन में हमें क्या बताया गया है, डायमीटर बताया गया है, यहाँ टाइम बताया गया है 40 सेकंड्स। 200 मीटर को ट्रैवल करने में उसको 40 सेकंड्स लगेंगे, डायमीटर है 200 मीटर। इससे हम रेडियस को कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि रेडियस जो होता है वो डायमीटर डिवाइडेड बाई 2 होता है, और इससे हमें रेडियस का पता लग गया कि वो 100 मीटर है। अब हमें बताया गया है कि वो 40 सेकंड्स में एक राउंड को कंप्लीट करता है, ठीक है, और हमने टोटल टाइम दिया हुआ है 2 मिनट्स 20 सेकंड्स, यानी कि हम पहले इस 2 मिनट्स 20 सेकंड्स को मिनट्स में कन्वर्ट करते हैं जो आ जाता है 140 सेकंड्स। अब हमने ये देखना है कि ये जो एथलीट है 140 सेकंड्स में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करता है या कितनी डिस्प्लेसमेंट करता है। हमें ये तो पता है कि वो डिस्टेंस 40 सेकंड्स में एक राउंड कंप्लीट करता है, एक फुल सर्कल जो है सर्कुलर ट्रैक का, और वो जो वन राउंड कंप्लीट करता है उसमें डिस्टेंस ट्रेवल कितनी होती है, वो एक सर्कल के सर्कमफ्रेंस जितनी होती है, और सर्कमफ्रेंस किसके इक्वल होता है, वो 2πr के इक्वल टू होता है। यहां पर हम r की वैल्यू को फीड कर देते हैं जो कि 100 है, और हमारा आंसर आ जाता है 200πm, ठीक है। अब हम जानते हैं कि डिस्टेंस कवर्ड हम कैलकुलेट करते हैं फिर 1 सेकंड में, और अब हमने फाइनल कैलकुलेट करना है 140 सेकंड्स में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की, ठीक है। हम फिगर्स को पुट करते हैं, यहाँ पाई का मतलब है 22 डिवाइडेड बाय 7, उसको फीड करते हैं तो आपका आंसर आ जाता है 2200 मीटर। यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दो डिफरेंट टर्म्स हैं, अगर ऐसे वो देखने में लगता है कि ये दोनों टर्म्स एक जैसी हैं, पर इनका मीनिंग बहुत ही डिफरेंट है। डिस्टेंस का मीनिंग होता है कि एक टोटल डिस्टेंस जो एक्चुअल में ऑब्जेक्ट ट्रैवल करता है, जबकि डिस्प्लेसमेंट का मीनिंग होता है कि एक ऑब्जेक्ट
क्या स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट के बीच में जो शॉर्टेस्ट लेंथ है वो कितनी है, डिस्प्लेसमेंट जो है वो हमें डायरेक्शन के बारे में भी बताता है। अब हमने ये बताया गया है इस क्वेश्चन में कि वो 40 सेकंड्स में एक राउंड को कंप्लीट करता है, ठीक है, और हमने ये देखना है कि वो 140 सेकंड्स में कितनी डिस्प्लेसमेंट करता है। अब हम देख रहे हैं कि वो 40 सेकंड्स में एक राउंड कंप्लीट करता है, हम देखेंगे कि वो 140 सेकंड्स में कितने राउंड कंप्लीट करता है, वो 3.5 राउंड्स कंप्लीट करता है। अब आप देखेंगे कि जब वो एक राउंड कंप्लीट करता है वो पॉइंट ए पर आ जाता है, दूसरे में भी वो ए पॉइंट पर आ जाएगा, तीसरे राउंड में भी वो ए पॉइंट पर ही आएगा, यानी कि तीन राउंड कंप्लीट करने के बाद भी वो उसकी डिस्प्लेसमेंट जीरो ही होगी, यानी कि 120 सेकंड्स को ट्रेवल करने के बाद भी उसकी डिस्प्लेसमेंट जीरो होगी और बाकी के सिर्फ उसके पास 20 सेकंड्स बचते हैं और 20 सेकंड्स में वो सिर्फ आधा सर्कल पूरा करेगा, यानी कि अगर उसने ए पॉइंट से शुरू किया है तो वो सिर्फ बी पॉइंट तक ही पहुंच पाएगा जो कि उसके बिल्कुल ए पॉइंट से बिल्कुल की ओपोजिट पोजिशन में होगा। आप जानते हैं रेडियस की डायमीटर जो है हमारे हमें दिया हुआ है वो है 200 मीटर, तो आपकी जो डिस्प्लेसमेंट है वो भी डायमीटर ऑफ सर्कुलर के बराबर ही होगी जो कि 200 मीटर होगी। अब हमारे पास क्वेश्चन है सेकंड, जोसेफ जोग्स फ्रॉम वन एंड टू ए टू अदर एंड बी ऑफ ए स्ट्रेट 300 मीटर रोड इन 2 मिनट्स 30 सेकंड्स एंड देन टर्न्स अराउंड एंड जोग्स 10 मीटर बैक टू पॉइंट सी इन अनदर 1 मिनट, व्हाट आर जोसेफ्स एवरेज स्पीड्स एंड वेलोसिटीज इन जॉगिंग फ्रॉम ए टू बी एंड बी टू सी फ्रॉम पॉइंट ए। आंसर यू कैन सी फ्रॉम हेयर वी हैव डिस्टेंस कवर्ड फ्रॉम पॉइंट ए टू बी इज इक्वल टू 300 मीटर, दिस इज द इन द फिगर वी हैव शोन पॉइंट ए टू बी दिस इज 300 मीटर, here you can see displacement is AB, that is the actual displacement is also 300 meter, the time taken is 2 minutes 30 seconds, that is 150 seconds, average speed is distance covered over time taken, that is it is equal to 2 meter per second, if we calculate average velocity it is displacement over time taken, the answer is the same. Now if we talk about point when he jogs from point A to C, then distance covered is AB plus BC, that is 300 meter plus 100 meter, that is the distance covered from A to C is not 200 meter but 400 meter because he has traveled from point A to B and then B to C, whereas displacement is only AC, that is 300 minus 100, that is 200 meter, time taken is 2 minutes 30 second plus 1 minute which it has taken from going backward from point B to C, 3 minutes 30 seconds is equal to 210 seconds, here average speed is distance covered over time taken, 400 divided by 210 and this average speed is 1.9 meter per second, here when we talk about from point A to C average velocity is displacement over time taken, here the displacement is only A to C the displacement is only 300 minus 100, that is 200 divided by time taken, answer is 0.95 meter per second. यहां पर आपको क्वेश्चन में बताया गया है कि एक जोसेफ जो है वो जॉगिंग करता है, वो पॉइंट ए से बी तक जाता है वो स्ट्रेट रोड पर और उस वो 300 मीटर कवर करता है 2 मिनट्स और 30 सेकंड्स में और फिर वो वापस आ जाता है और फिर 1000 मीटर वो जॉगिंग करता है और वो 1 मिनट लेता है। अब आपको
ए पॉइंट से बी पॉइंट तक और ए पॉइंट से सी पॉइंट तक जो सबकी एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी को पॉइंट बताना है। जब हम ए पॉइंट से बी पॉइंट तक की बात करते हैं तो उसकी डिस्टेंस कवर्ड हो जाती है 300 मीटर और उसकी डिस्प्लेसमेंट जो होती है वो भी 300 मीटर की ही आ जाती है। आपका टाइम टेकन जो होता है वो 300 मीटर को कवर करने के लिए आपको 150 सेकंड्स लगे। आपको एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी को कैलकुलेट करना है। एवरेज स्पीड को कैलकुलेट करने के लिए आपको डिस्टेंस कवर्ड को टाइम टेकन से डिवाइड करना होगा और आपका आंसर आएगा 2 मीटर पर सेकंड। और आप एवरेज वेलोसिटी को कैलकुलेट करना है तो डिस्प्लेसमेंट को टाइम टेकन से डिवाइड करते हैं। तो ए से बी तक जब ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है यानी कि जोसेफ ने जो जॉगिंग की है तो उसकी डिस्प्लेसमेंट भी 300 मीटर ही है तो टाइम टेकन भी सेम है तो एवरेज वेलोसिटी भी 2 मीटर पर सेकंड है। अगर हम पॉइंट ए से सी की बात करें तो पहले जॉगिंग ए से बी पॉइंट तक होती है फिर बी से सी तक वो वापस आता है यानी कि डिस्टेंस कवर्ड जो है यहाँ पर 400 मीटर हो गई और जो डिस्प्लेसमेंट हुई है वो 300 मीटर माइनस 100 मीटर यानी कि जो उसने बैक आया है उसी डिस्टेंस में उसको माइनस करना है तो हमारे पास डिस्प्लेसमेंट जो है वो 200 मीटर है। टाइम टेकन जो है वो फर्स्ट पॉइंट में आप यहाँ पर आप देखेंगे ए टू सी में आने में जो टोटल डिस्टेंस ट्रेवल हुई है वो 2 मिनट 30 सेकंड प्लस 1 मिनट जो 100 मीटर को ट्रेवल करने में लगे हैं तो आपके पास टोटल टाइम टेकन आ गया 3 मिनट 30 सेकंड दैट इज 210 सेकंड। और आपको एवरेज स्पीड को कैलकुलेट करना है उसी फार्मूले से। आपकी डिस्टेंस कवर्ड है 400 मीटर ए पॉइंट से सी पॉइंट तक डिस्टेंस कवर्ड तो 400 मीटर है उसको टाइम टेकन से डिवाइड करते हैं तो आपका आंसर आ जाएगा ये। अगर हम एवरेज वेलोसिटी की बात करते हैं तो यहाँ पर हमने डिस्प्लेसमेंट की बात करनी है तो आप अगर डिस्प्लेसमेंट की बात करें ए से सी तक तो ये सिर्फ हमें 200 मीटर हुई है क्योंकि उसने जोसेफ ने जो जॉगिंग की थी ए से बी तक वो 300 मीटर थी और वो फिर बैक आ गया था बी से सी तक 100 मीटर यानी कि उसकी एक्चुअल डिस्प्लेसमेंट वो सिर्फ 200 मीटर हुई है। वो हम 200 मीटर डिवाइडेड बाय 210 करते हैं तो आपकी एवरेज वेलोसिटी भी आ जाती है। अब हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 3। अब्दुल व्हाइल ड्राइविंग टू स्कूल कंप्यूट्स द एवरेज स्पीड फॉर हिज ट्रिप टू बी 20 किलोमीटर पर आवर ऑन हिज रिटर्न ट्रिप अलोंग द सेम रूट देयर इज लेस ट्रैफिक एंड द एवरेज स्पीड इज 30 किलोमीटर पर आवर व्हाट इज द एवरेज स्पीड फॉर अब्दुल्स ट्रिप। आंसर ही हैज गोन टू स्कूल एंड रिटर्न टू होम इन बोथ द केसेस डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज द सेम सो वी अज्यूम दिस डिस्टेंस ट्रेवल्ड एज डी इन बोथ द केसेज वाइल ही इज गोइंग टू स्कूल और रिटर्निंग फ्रॉम होम टाइम टेकन इज डिफरेंट बिकॉज द एवरेज स्पीड वाइल गोइंग टू स्कूल इज 20 किलोमीटर पर आवर एंड वाइल रिटर्निंग होम इट इज 30 किलोमीटर पर आवर सो द टाइम टेकन विल बी डिफरेंट इन बोथ द केसेज सो we take the time taken as t1 while going to school and while returning home time taken is taken as t2 average speed is given while going to school 20 km while returning home 30 km per hour we apply the formula of average speed distance over time we fill the values d over t1 and in this case returning home d over t2 and we find t1 is equal to d over 20 T2 is equal to D over 30. Total distance traveled comes D plus D, 2D and total time taken T1 and T2. We fill the values and it comes 5D over 60. Now, we are to find out the average speed of the entire trip, which is total distance over total time. Total distance is 2D. Total time is 5D over 60. And the net result is 24 किलोमीटर पर आवर। इस क्वेश्चन में हमें बताया गया है कि अब्दुल स्कूल जाता है और जब वह स्कूल जाता है
तो वो ड्राइविंग करके जाता है और जाते वक्त उसकी स्पीड जो है वो 20 किलोमीटर पर आवर निकलती है, पर जब वो स्कूल से वापस आता है तो रास्ते में ट्रैफिक कम होने के कारण उसकी जो स्पीड है, चाहे वो कार से जाता है या बस से जाता है, तो उसकी स्पीड जो है बढ़कर 30 किलोमीटर पर आवर होती है। रिटर्न में हमने एवरेज स्पीड को काउंट करना है। आप यहां देखेंगे कि आपको स्पीड तो दी हुई है जाने की और वापसी की, आपको टाइम का नहीं पता। डिस्टेंस ट्रेवल तो सेम ही रहेगा, जाने वाला भी और आने वाला भी, इसलिए हम डिस्टेंस ट्रेवल्ड को कंज्यूम करते हैं डी दोनों तरफ, और टाइम टेकन जो है जाने का अलग होगा क्योंकि वो 20 किलोमीटर पर आवर से जा रहा है, वापसी 30 किलोमीटर पर आवर से हो रही है, इसलिए हम टाइम टेकन को एज्यूम करते हैं दोनों केसेस में टी वन और टी टू। एवरेज स्पीड आपको पता है जाते वक्त 20 किलोमीटर पर आवर, आते वक्त 30 किलोमीटर पर आवर। हम एवरेज स्पीड का फार्मूला लगाते हैं और उसमें वैल्यूज को पुट करते हैं, तो आप देखेंगे टी वन इज इक्वल टू डी 20, डी ओवर 20, टी टू इज इक्वल टू डी ओवर 30। अब आप जानते हैं टोटल डिस्टेंस आ जाएगा डी प्लस डी 2D, और टोटल टाइम टेकन टी वन और टी टू को प्लस करते हैं आपस में और उसमें वैल्यूज पुट करते हैं तो आ जाएगा 5D/60। अब हम एवरेज स्पीड ऑफ ट्रिप को फाइंड आउट करना है, वो होगा टोटल डिस्टेंस ओवर टोटल टाइम, टोटल डिस्टेंस 2D डिवाइडेड बाई टोटल टाइम 5D/60, एंड द नेट रिजल्ट जो आता है आपके सामने वो 24 किलोमीटर पर आवर। क्वेश्चन 4 ये आपके सामने है। ए मोटर बोट स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट ऑन ए लेक एक्सेलरेट्स इन ए स्ट्रेट लाइन एट ए कॉन्स्टेंट रेट ऑफ 3 m/s² फॉर 8 seconds। हाउ फार डज द बोट ट्रेवल ड्यूरिंग दिस टाइम? आंसर, हियर द मोटर बोट स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट सो इट्स इनिशियल वेलोसिटी विल बी 0। तो इनिशियल वेलोसिटी u इज इक्वल टू 0 m/s, एक्सेलरेशन इज गिवन एज 3 m/s², टाइम इज गिवन एज 8 seconds। वी आर टू फाइंड आउट हाउ फार द बोट ट्रेवल्स इन 8 seconds, दैट इज वी आर टू फाउंड आउट द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द बोट। वी नाउ u a एंड t, दैट इज वी नाउ इनिशियल वेलोसिटी, एक्सेलरेशन एंड टाइम। We will use the second equation of motion to find out the distance, which is s is equal to ut plus 1/2 a t². So answer is 96 m the boat has to travel during this time. So boat travels 96 m. In this question, we will have to take the help of 3 equations of motion, which will not be given there in the exam. You will have to remember these equations. अब हम इसको हिंदी में समझते हैं। एक मोटर बोट जो है वो रेस्ट से शुरू हुई है और कॉन्स्टेंट स्पीड के साथ एक्सेलरेशन कर रही है अब, और उसने 8 seconds में 3 m/s² की एक्सेलरेशन हासिल कर ली है। अब आप बताएंगे कि उसने 8 seconds में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की है। आप जैसे कि आपको क्वेश्चन से पता चला है कि मोटर बोट रेस्ट से स्टार्ट हुई है, इसलिए इनिशियल वेलोसिटी 0 होगी, एक्सेलरेशन आपको दी हुई है 3 m/s², टाइम आपको पता है 8 seconds, आपने फाइंड आउट करना है डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन 8 seconds। सो अब आपको इनिशियल वेलोसिटी का पता है, एक्सेलरेशन का पता है, टाइम का पता है, आपने फाइंड आउट करना है डिस्टेंस ट्रेवल्ड विच इज एस। आपको 3 equations ऑफ मोशन के बारे में पता होना चाहिए। आप यहां पर सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करते हैं और वैल्यूज को पुट करके आपका आंसर आ जाएगा 96 m। सो द बोट ट्रेवल्स 96 m। नेक्स्ट क्वेश्चन 5। ए ड्राइवर ऑफ ए कार ट्रेवलिंग एट 52 km/h अप्लाइज द ब्रेक्स एंड एक्सेलरेट्स यूनिफॉर्मली इन द ऑपोजिट डायरेक्शन। द कार स्टॉप्स इन 5 seconds। अनदर कार ड्राइवर going at 3 km/h in another car applies his brakes slowly and stops in 10 seconds. On the same graph paper, plot the speed versus time graph for the two cars. Which of the two cars traveled farther after the brakes were applied? We take first car as car A and the second car as car B.
बी इनिशियल वेलोसिटी इन द केस ऑफ फर्स्ट कार इज 52 किलोमीटर पर आवर वी कन्वर्ट दीज फिगर्स इनटू मीटर पर सेकंड बाय मल्टीप्लाइंग द फिगर ऑफ किलोमीटर पर आवर बाय 5/18 एंड द नेट फिगर विल कम एज मीटर पर सेकंड इन द सेम वे इन केस ऑफ कार बी we will calculate the initial velocity which is mentioned in kilometer per hour we will convert into it into meter per second by multiplying it with 5/18 you must have remembered the formula of converting kilometer per hour into meter per second which is simple that you have to multiply the relevant figure by 5/18 in the case of car A that is the first car The car stops in 5 seconds and in the case of second car, the car stops in 10 seconds. So, final velocity in both the cases, in case of car A and car B is 0 meter per second. In the case of first car, the time taken for stopping the car is 5 seconds and in the second case, it is 10 seconds. So, in case of first car A, distance traveled before coming to rest is area of triangle C, O, and d that is base 1/2 multiplied by base into height base is 5 because it has taken 5 seconds to stop and the height is 14.44 meter per second which is the initial velocity multiply karte hain and the net result is before you 36.1 meter in the case of car b Distance traveled before coming to rest is equal to area of triangle E, O, and F. You apply the formula of 1/2 multiplied by base into height. It is base is 10 and the height is 0.833 and the answer is 4.16 meter. So the car traveled farther in the case of So, car 1, यानी कि car A traveled farther when the brakes were applied. अब हमारे सामने question है कि एक car का driver है, वो car को चला रहा है 52 km per hour से और जब उसमें brakes लगाई जाती हैं तो 5 seconds के अंदर वो car रुक जाती है. दूसरी car जो है, वो 3 km per hour की speed से चल रही है, जब उसको brake लगाते हैं तो वो 10 seconds में stop होती है. आपने एक ग्राफ बनाना है और उसमें स्पीड टाइम ग्राफ शो करना है और दोनों कारों की आपने स्पीड टाइम ग्राफ उसी ग्राफ में शो करने हैं आपने ये भी बताना है कि कौन सी कार जो है वो ब्रेक लगाने के बाद में कितनी दूर ज्यादा गई कौन सी कार दोनों कारों में से ज्यादा दूर गई जब आप फर्स्ट कार की बात करते हैं तो उसमें इनिशियल वेलोसिटी जो कार ट्रैवल कर रही स्पीड से वो है 52 किलोमीटर पर आवर दूसरी जो है वो 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है अब हमने क्योंकि सेकंड्स में बात हो रही है टाइम जो है हमें सेकंड्स में दिया हुआ है इसलिए हम ये जो फिगर्स हैं इनिशियल वेलोसिटी वाली किलोमीटर पर आवर की इनको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हैं इसके लिए आपको किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा जिसके लिए आपको रेलेवेंट फिगर को 5/18 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है इसका फार्मूला आपको पिछली वीडियोस इसी वीडियो के अंदर पिछले क्वेश्चंस में दिया हुआ है और जब आप 5/18 से मल्टीप्लाई करते हैं इनिशियल वेलोसिटी व्हिच इज मेंशन इन किलोमीटर पर आवर तो आपकी जो इनिशियल वेलोसिटी है मीटर पर सेकंड्स में आ जाती है पहली कार 5 सेकंड्स में रुकी दूसरी कार 10 सेकंड्स में रुकी दोनों की फाइनल वेलोसिटी जो है क्योंकि कार दोनों स्टॉप हो गई हैं फाइनल वेलोसिटी दोनों केसेस में 0 है पहली कार को रुकने में 5 सेकंड्स लगे दूसरी को 10 सेकंड्स लगे अब हमने पहली कार की डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं को देखना है कितनी डिस्टेंस ट्रैवल की रुकने के समय उसने तो उसका जो एरिया होगा वो सी ओ डी होगा ये आपको सी है ये ओ है ये डी है अब इस सी ओ डी का एरिया जो है इसको इसका फार्मूला है 1/2 इनटू बेस इनटू हाइट इसको अप्लाई करते हैं तो आपके सामने आंसर आ जाता है 36.1 मीटर और इन केस ऑफ सेकंड कार आपको डिस्टेंस ट्रेवल जो है वो होगी ई ओ एफ जो है ट्रायंगल उसका एरिया होगा और उसका एरिया भी इसी फार्मूले से हम कैलकुलेट करते हैं ठीक है तो आपके सामने आंसर आ जाता है 4.16 मीटर तो आप देखते हैं कि कार ए जो है जो पहले वाली कार है
वो ज्यादा दूर ट्रैवल करती है क्योंकि इसने 36.1 मीटर ट्रैवल किया है, जबकि दूसरी कार ने 4.16 ट्रैवल किया है। सो पहली कार जो है वो ज्यादा दूरी तय करती है जब हम उसको ब्रेक लगाते हैं। अब आपके सामने क्वेश्चन नंबर है 6। क्वेश्चन 6, फिगर 8.11, ये आपके सामने फिगर इज बिफोर यू। शोज द डिस्टेंस टाइम ग्राफ ऑफ थ्री ऑब्जेक्ट्स ए बी एंड सी। स्टडी द ग्राफ एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। विच ऑफ द थ्री इज ट्रेवलिंग द फास्टेस्ट? आर ऑल थ्री एवर एट द सेम पॉइंट ऑन द रोड? सी, हाउ फार हैज सी ट्रेवल्ड व्हेन बी पासिस ए? डी, हाउ फार हैज फार आएगा, दिस इज फार। हाउ फार हैज बी ट्रेवल्ड बाय द टाइम इट पासिस सी? आंसर ए, इन दिस फिगर 8.11 द स्लोप ऑफ ऑब्जेक्ट बी, दिस इज ऑब्जेक्ट बी विच इज हैज ट्रेवल्ड फ्रॉम दिस पॉइंट ए ओ। द स्लोप ऑफ ऑब्जेक्ट बी इज ग्रेटर देन ऑब्जेक्ट ए एंड सी, सो द ऑब्जेक्ट बी इज ट्रेवलिंग एट द फास्टेस्ट। ऑब्जेक्ट बी इज टेकिंग लेस टाइम टू कवर मोर डिस्टेंस बी। सिंस द थ्री लाइन्स डू नॉट इंटरसेक्ट एट अ सिंगल पॉइंट, द थ्री ऑब्जेक्ट्स आर नेवर एट द सेम पॉइंट ऑन द रोड। इन दिस क्वेश्चन वन पॉइंट इज टू बी नोटेड दैट द डिस्टेंस टाइम ग्राफ एज द नेम सजेस्ट इंडिकेट्स द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय एन ऑब्जेक्ट इन ए गिवन टाइम। द स्लोप ऑफ द डिस्टेंस टाइम ग्राफ इंडिकेट्स स्पीड, स्टीपर द स्लोप। स्टीपर द स्लोप का मीनिंग है कि अगर ये स्लोप ज्यादा स्टीपर होगा, यानी कि ऊपर की तरफ, इट इज मोर टुवार्ड्स द डिस्टेंस स्लोप, देन द स्पीड विल बी द मोर। इफ इट इज लेस कर्व्ड, दैट इज इट इज मोर ऑन द हॉरिजॉन्टल साइड, देन द स्पीड विल बी लेस। अब आप इसको थोड़ा सा समझ भी लेते हैं कि इस स्पीड टाइम ग्राफ में आपको जो सामने आपको पिक्चर दी हुई है, इसमें थ्री ऑब्जेक्ट्स दिखाए गए हैं ए बी एंड सी। आपने ग्राफ को देखना है अच्छी तरह और आपने इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं कि कौन सा ऑब्जेक्ट तीनों में से, ए बी सी में से, ज्यादा फास्ट ट्रैवल कर रहा है। क्या ये तीनों में से कोई, ये सभी ऑब्जेक्ट्स हैं सड़क पर किसी जगह पर एक पॉइंट पर आए हैं? तीसरा, जब बी ए को पास कर रहा है तो सी ने कितनी ट्रेवलिंग की है? और जब सी पास करता है तो बी ने कितनी ट्रेवलिंग की है? तो आंसर है कि इस फिगर में ऑब्जेक्ट बी का स्लोप जो है वो सबसे ज्यादा है, यानी कि स्लोप ऑफ द बी इज मोर स्टीपर देन ऑब्जेक्ट बी एंड ए। इसलिए ऑब्जेक्ट बी जो है वो फास्टेस्ट ट्रेवल कर रहा है। जो ऑब्जेक्ट बी है वो ज्यादा डिस्टेंस कवर कर रहा है लेस टाइम के अंदर में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपके पास था कि क्या कभी ये तीनों ऑब्जेक्ट्स सड़क पर, रोड पर, किसी भी पॉइंट पर आपस में इकट्ठे हुए हैं? तो आंसर है कि क्योंकि ये तीनों लाइंस हैं जो आपके सामने पिक्चर में हैं, ये कभी भी आपस में एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट नहीं कर रही, तो इसलिए कोई, ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं तीनों रोड पर किसी पॉइंट पर इकट्ठे नहीं मिलेंगे। यहां पर आपको दिखाया गया है कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो होता है ये शो करता है कि किसी टाइम के अंदर में ऑब्जेक्ट ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की है। और जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है वो ही स्पीड को इंडिकेट करता है। स्लोप जितना स्टीपर होगा, यानी कि ऊपर की तरफ होगा, उतनी ज्यादा उसकी स्पीड ज्यादा होगी। नाउ पार्ट सी ऑफ दिस क्वेश्चन, हाउ फार हैज सी ट्रेवल्ड व्हेन बी पासिस ए? ऑन द डिस्टेंस एक्सिस वी कैन सी द हाइट ऑफ 7 बॉक्सेस इज इक्वल टू 4 किलोमीटर। दिस इज द डिस्टेंस एक्सिस एंड दिस इज द टाइम एक्सिस। हाइट ऑफ वन स्मॉल बॉक्स इज इक्वल टू 4/7 किलोमीटर। इनिशियली ऑब्जेक्ट सी इज 4 ब्लॉक्स अवे फ्रॉम द ओरिजिन। दीज आर द ब्लॉक्स एंड ऑब्जेक्ट सी इज लोक स्टार्टिंग फ्रॉम हेयर विच इज 4 ब्लॉक्स अवे। सो द इनिशियल डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट सी फ्रॉम ओरिजन इज 4 मल्टीप्लाइड बाई 4/7 इज इक्वल टू 16/7 किलोमीटर।
distance of the object C from the origin when B passes A is equal to 8 km. In this picture, you will see when B is passing A, and this is this point, B is passing A, then C is there, C is here. Because you can see, yeah, this is C object and this is here, which is how much, at how much distance from origin? This is here at this line. That is, it is 8 km away from origin. Now, distance traveled by C when B passes A. Because he has started from here. C has started from here. So, we will have to find out the distance which he travels from this point to this point. Okay? Okay. So, we will deduct 8 minus 16 over 7 is equal to 40 over 7 is equal to 5.71 km is the distance which will be traveled by C when B passes A. Now question point D. Distance traveled by B at the time it passes C is 9 boxes. Is equal to 4 over 7 into 9 is equal to 5.14 km. अब आप इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी कर लेते हैं. हमने ये पता करना है C में कि जब B A को पास करता है यहां पर, तो C ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की है, यानी कि उसने इस पॉइंट से इस पॉइंट तक कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की है. आप यहां देख रहे हैं, ये डिस्टेंस एक्सिस है, ये टाइम एक्सिस है. डिस्टेंस एक्सिस पर जो है 4 किलोमीटर जो है, ये 4 किलोमीटर, इसमें 7 बॉक्सेस है और हाइट एक बॉक्स की कितनी हो गई, 4 ओवर 7 किलोमीटर. ऑब्जेक्ट सी जो है वो 4 ब्लॉक्स है, यहां पर स्टार्ट कर रहा है ऑब्जेक्ट सी. तो ऑब्जेक्ट जो है सी की डिस्टेंस जो है ओरिजिन से कितनी दूर हो गया, यहां से यहां तक, दैट इज 16 ओवर 7 किलोमीटर. अब जब बी ए को पास कर रहा है यहां पर, तो सी कहां पर है, सी यहां पर है. ठीक है, वो सी कितनी दूर है यहां से, आप देखेंगे ओरिजिन से, वो 8 किलोमीटर है, ये आप 8 किलोमीटर देख रहे हैं. ठीक है, अब डिस्टेंस जो है बी जब ए से पास कर रहे हैं, तो सी ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की है, यहां से यहां तक इसने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की है सी ने, ये हम फाइंड आउट करते हैं. कि ये जो ओरिजिनल डिस्टेंस थी 8, इसमें से हम ये जो डिस्टेंस है 16 ओवर 7 इसको माइनस करते हैं, तो हमारा रिजल्ट आ जाता है 5.71 किलोमीटर. अब सेकंड पॉइंट है कि जब सी पास करता है तो उसमें कितनी डिस्टेंस कवर होती है बी ने, तो वो आपके सामने आ जाती है 5.14 किलोमीटर. नेक्स्ट क्वेश्चन 7. ए बॉल इज जेंटली ड्रॉप्ड फ्रॉम ए हाइट ऑफ 20 किलोमीटर इफ द वेलोसिटी increases uniformly at the rate of 10 meter per second square, with what velocity will it strike the ground? After what time will it strike the ground? Here, initial velocity of the ball, since the ball was initially at rest, it was then dropped from a height of 20 meter. So the distance traveled is 20 meter, initial velocity 0, acceleration is given as 10 meter per second square. As per the third equation of motion, 2as is equal to v square minus u square. So we have to find out the final velocity, and we find out that the final velocity comes out 20 meter per second. So the ball will hit the ground with the velocity of 10 meter per second. We will have to remember these three equations of motion while calculating such type of answers. As per the first equation of motion, V is equal to U plus AT, or AT is equal to V plus U. So you can find out T time and fill the values of final velocity
initial velocity over acceleration, so the ball reaches the ground after 2 seconds. अब आपके सामने ये क्वेश्चन है कि एक बॉल को 20 मीटर की हाइट से नीचे की तरफ ड्रॉप किया गया है और उसकी वेलोसिटी जो है बॉल की वो धीरे धीरे यूनिफॉर्मली बढ़ रही है और उसका एक्सेलरेशन है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आपने ये फाइंड आउट करना है कि जब वह बॉल ग्राउंड को स्ट्राइक करेगा तो उसकी वेलोसिटी कितनी होगी और वो कितने समय बाद ग्राउंड को स्ट्राइक करेगा। जैसे कि आपको पता है इस क्वेश्चन में बताया गया है कि बाल को ऊपर से जेंटली ड्रॉप किया गया, यानी कि वो इनिशियली बाल रेस्ट में था, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी हो गई 0। आपको डिस्टेंस यानी कि हाइट का पता है, डिस्टेंस है वो 20 मीटर उसने ट्रेवल करनी है, एक्सेलरेशन आपको दी हुई है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आपने यहां पर थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करके फाइनल वेलोसिटी को फाइंड आउट करना है और ये आपके सामने 20 मीटर पर सेकंड की आ जाती है, ठीक है, यानी कि इस वेलोसिटी के साथ वो ग्राउंड को स्ट्राइक करेगा। अब आपने टाइम को फाउंड आउट करना है, इसके लिए आप फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन को यूज करके टाइम को फाइंड आउट करते हैं जिसका आंसर आ जाएगा 2 सेकंड्स, यानी कि बाल जो है वो 2 सेकंड्स के बाद ग्राउंड को स्ट्राइक करेगा। नाउ क्वेश्चन इज 8 बिफोर अस, द स्पीड टाइम ग्राफ फॉर ए कार इज शोन इज एज इन फिगर 8.12, दिस इज द फिगर, फाइंड हाउ फार डज द कार ट्रेवल इन फर्स्ट 4 सेकंड्स, शेड द एरिया ऑन द ग्राफ दैट रिप्रेजेंट्स द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द कार ड्यूरिंग द पीरियड बी, विच पार्ट ऑफ द ग्राफ रिप्रेजेंट्स यूनिफॉर्म मोशन ऑफ द कार। आंसर, इन ए वेलोसिटी टाइम ग्राफ डिस्टेंस इज इक्वल टू एरिया ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ, हियर वी फाइंड द अप्रोक्सीमेट एरिया यूजिंग एरिया ऑफ ट्रायंगल, डिस्टेंस इज इक्वल टू एरिया ऑफ ट्रायंगल ओ ए बी, ओ ए एंड दिस इज बी। 1 minute, this is B, O, A and B, ठीक, and the distance travel will come as 12 meter, ठीक, but this is inaccurate method to find the area, since the shaded area from point O to A, this is the shaded area, which is between this line black and this red line which is shaded, this is not covered. So we will not give this answer as 12 meter. This is wrong calculation of the distance traveled when the object is not moving in a straight line but in a curved manner as has been shown in this figure. So we will note the answer as given here. This is the wrong answer. This answer has been given only for you to understand that this is not the correct way to find out the distance traveled by the car when the car is not moving in a straight line but in a curved manner. अब इसको थोड़ा सा हिंदी में पहले समझ लेते हैं कि आपके सामने एक पिक्चर दी हुई है 8.12 और उसमें दिखाया गया है स्पीड टाइम ग्राफ है और कार जो है वो कर्व्ड शेप में ट्रेवल कर रही है। आपको ये बताना है कि 4 सेकंड में कार कितनी ट्रेवल की है। आपको जो एरिया है वो भी शेडेड करना है कि 4 सेकंड में वो इतना एरिया ट्रेवल की है, ठीक है। तो अगर हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ की बात करें, ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, ठीक है, तो उसमें जो हम डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं वो एरिया हो जाता है कि उस ग्राफ के नीचे का जो एरिया होता है उससे डिस्टेंस का पता लग जाता है और उसको फाइंड आउट करने का ये फार्मूला होता है वेलोसिटी टाइम ग्राफ में कि एरिया ऑफ ट्रायंगल ओएबी ये है, ठीक है। अगर तो जो ऑब्जेक्ट है वो ए से सीधा जाए ओ की ए की तरफ और फिर बी की तरफ आए तो आपको एक्चुअल डिस्टेंस ट्रेवल पता लग जाएगी, वो आएगी 12 मीटर। पर यहां पर क्योंकि ये एक कर्व्ड रूप से ट्रेवल किया है तो ये जो एरिया है, जो ये जो शेडेड एरिया मैंने किया हुआ है ब्लैक लाइन के बीच में और रेड लाइन के बीच में, जो शेडेड एरिया है ये आपकी कैलकुलेशन से बाहर रह जाएगा। आपके ये जो जो कैलकुलेशन आई है 12 मीटर, ये जो सिर्फ ये वाली आई है ये यहां से यहां तक और ये रेड पोर्शन के बीच में और नीचे वाला बेस है, जो ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इसको कवर में, ये ऊपर वाला हिस्सा जो शेडेड है इसको कवर नहीं किया गया है, इसलिए
अगर कोई भी ऑब्जेक्ट कर्व्ड मैनर में ट्रेवल करता है तो उसमें ये फार्मूला अप्लाई नहीं होगा, इसलिए आपका ये आंसर गलत होगा। आपका क्या आंसर होगा ये हम आगे देखते हैं। वी कम टू द नेक्स्ट स्लाइड टू फाइंड आउट द आंसर ऑफ ए पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन। फ्रॉम द ग्राफ वी कैन सी दैट ऑन टाइम एक्सिस, दिस इज द टाइम एक्सिस, दिस इज स्पीड। ऑन टाइम एक्सिस 5 स्क्वायर्स आर इज इक्वल टू, दीज आर द स्क्वायर्स ऑन स्पीड एक्सिस, ऑन टाइम दिस इज द टाइम एक्सिस, दिस इज स्पीड एक्सिस। हियर ऑन टाइम एक्सिस 5 स्क्वायर्स आर इज इक्वल टू 1 मीटर। ये देखें 5 स्क्वायर्स आर इक्वल टू 2 यूनिट्स। और ऑन द स्पीड साइड यू विल फाइंड 3 स्क्वायर्स इज इक्वल टू 2 यूनिट्स। यू विल फाउंड आउट 1 स्क्वायर इन केस ऑफ टाइम एक्सिस एंड 1 स्क्वायर इज इक्वल टू 2 ओवर 3 यूनिट्स इन केस ऑफ स्पीड एक्सिस। ये आप यू कैन सी 2 ओवर 5 यूनिट्स, दिस इज 2 ओवर 5, दिस इज 2 ओवर 3। ठीक है, एरिया ऑफ ईच स्क्वायर 2 ओवर 5 मल्टीप्लाइड बाय 2 ओवर 3 इज इक्वल टू 4 ओवर 15 स्क्वायर मीटर यूनिट्स। 1 स्क्वायर रिप्रेजेंट्स 4 ओवर 15 मीटर डिस्टेंस। नाउ एज यू कैन सी वी हैव टू टेक द एरिया फुल्ली शेडेड एरिया, दिस इज द वी हैव गिवन फिल्ड इट विद 0.1 2 और 3 और 4। ठीक, वी हैव फिल्ड इट, दिस इज द शेडेड एरिया। यू विल फाइंड दैट इन मैनी स्क्वेयर दीज आर फुल्ली फिल्ड, सम आर हाफ फिल्ड, सम आर मोर देन हाफ फिल्ड एंड सम आर लेस देन हाफ फिल्ड। इफ द स्क्वेयर इज फुल्ली फिल्ड देन वी विल टेक द फुल एरिया ऑफ द स्क्वेयर 4 ओवर 15। इफ द स्क्वेयर इज हाफ फिल्ड वी विल डिवाइड द फुल एरिया बाय 1 हाफ। इफ द एरिया इज लेस देन हाफ फिल्ड वी विल टेक द वैल्यू एज 0। नाउ वी विल काउंट द नंबर ऑफ शेडेड स्क्वेयर्स एंड द एरिया देयर ऑफ। If we count these, we will find that fully filled shears squares are 57. That is, these are fully under this slope. And the half filled squares are 3. You will find 1 is represent this area, 2 number this represent this area, and half filled squares are 3 and have been represented by number 3 in this picture. And half filled squares are 4. And we will now take the value of this as 0. Now, after calculating the area of this, we will total it and the area of VT graph will come, which will become after we adding of all these areas. Normally, such type of difficult question will not come in your exam. However, you will have to remember such type of questions also, because the question such type of scenario may arise in future. Now the next part is the part of the graph between 6 and 10. This is the 6 and 10 seconds. The part between 6 and 10 seconds represents the uniform motion of the car when the speed time graph is parallel to x-axis. यहां पर आप देखेंगे कि इस पिक्चर में यह दिखाया गया है कि जब आप 6 सेकंड से 10 सेकंड में ट्रेवल कर रहे हैं तो जो कार है वो यूनिफॉर्म मोशन में है, क्योंकि इस समय जो स्पीड टाइम ग्राफ है वो पैरेलल है एक्सिस के। नॉर्मली इस तरह का क्वेश्चन आमतौर पर एग्जाम में नहीं आएगा, क्योंकि ये बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन है। फिर भी आपको पूरी तैयारी करके रखनी है और आपको इसको एक बार जरूर समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 9th। 8. Which of the following situations are possible and give an example for each of these. A. An object with a constant acceleration but with zero velocity. Answer. Yes, this situation is possible. When an object is thrown up in the air and it reaches to its maximum height, the velocity of the object becomes zero, but it has a constant acceleration
in the downward direction due to gravity acting on it. Next, an object moving with an acceleration but with uniform motion. Yes, this situation is also possible. For example, when an object moves in uniform circular motion, speed is constant, but the velocity keeps on changing as there is continuous change in the direction of motion. Acceleration is the rate of change of velocity. As the velocity is changing, acceleration is produced. Therefore, in uniform circular motion, the object moves with an acceleration but with uniform speed. अब इसको थोड़ा सा समझ भी लेते हैं कि अब आपको ये बताना है कि क्या ये सिचुएशन नीचे दी हुई पॉसिबल है. अगर है तो इसकी एक एग्जाम्पल भी दें. पहला क्वेश्चन है कि ऑब्जेक्ट कोई मूव कर रहा है यूनिफॉर्म एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से, पर उसकी वेलोसिटी जो है वो जीरो है. हाँ, इस तरह की सिचुएशन पॉसिबल है. जब हम एक ऑब्जेक्ट को हवा में ऊपर की तरफ थ्रो करते हैं तो एक हाइट पर जाकर वो मैक्सिमम हाइट अटेन कर लेता है और उस हाइट पर पहुंचकर उसकी वेलोसिटी जो होती है वो जीरो हो जाती है. पर वेलोसिटी जीरो होने के बावजूद भी उस पर कांस्टेंट एक्सेलरेशन इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन होता है, और वो इसलिए होता है क्योंकि उस पर ग्रेविटी, जो अर्थ की ग्रेविटी होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, वो एक्ट हो रही होती है. अब दूसरा क्वेश्चन है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट, क्या कोई ऑब्जेक्ट ऐसा हो सकता है जो मूव कर रहा है एक्सेलरेशन के साथ पर वो यूनिफॉर्म स्पीड में हो? यस, ये भी पॉसिबल है. जब एक ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में मूव करता है तो उसकी स्पीड जो है वो कॉन्स्टेंट लगातार एक जैसी रहती है, पर उसकी वेलोसिटी चेंज होती रहती है क्योंकि उसकी डायरेक्शन में चेंज होती रहती है. वो सर्कल में घूमता है तो उसकी डायरेक्शन जो है वो लगातार चेंज होती रहती है. एक्सेलरेशन का क्या मतलब होता है? एक्सेलरेशन का मतलब होता है कि वेलोसिटी में चेंज होना. क्योंकि वेलोसिटी चेंज हो रही है इसलिए एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो रहा है. इसलिए जब भी कोई ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में होता है तो उसमें वो यूनिफॉर्म स्पीड में होता है और वो ऑब्जेक्ट एक्सेलरेशन में मूव कर रहा होता है. अब नेक्स्ट पार्ट, सी एन ऑब्जेक्ट इन ए सर्टन डायरेक्शन विद एन एक्सेलरेशन इन द परपेंडिकुलर डायरेक्शन. यस, दिस सिचुएशन इज आल्सो पॉसिबल. फॉर एग्जांपल, फॉर एन ऑब्जेक्ट मूविंग इन ए यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, द डायरेक्शन फॉलोड बाय एन ऑब्जेक्ट इन एनी पॉइंट विल बी टेंजेंशियल टू दैट पॉइंट. हाउएवर, इट्स एक्सेलरेशन will be directed radially inwards. So, when the object is moving in a uniform circular motion, its acceleration is perpendicular to its direction. अब हमारे सामने question है कि क्या कोई ऐसी situation हो सकती है कि object किसी direction में move कर रहा है और वो acceleration के साथ move कर रहा है, पर जो जो उसका acceleration है वो उसका perpendicular direction में है, उस direction से. इस तरह की सिचुएशन आ सकती है जब कोई ऑब्जेक्ट होता है वो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में मूव करता है तो उसका जो एक्सेलरेशन होता है वो उसकी डायरेक्शन को परपेंडिकुलर होता है. नेक्स्ट क्वेश्चन 10, एन आर्टिफिशियल सैटेलाइट इज मूविंग इन ए सर्कुलर ऑर्बिट ऑफ रेडियस 42,250 किलोमीटर. कैलकुलेट इट्स स्पीड इफ इट टेक्स 24 आवर्स टू रिवॉल्व अराउंड द अर्थ. वी हियर हैव बीन गिवन द रेडियस ऑफ द ऑर्बिट एज दिस वन. वी हैव बीन गिवन द टाइम एज 24 आवर्स. वी हैव टू फाइंड आउट द डिस्टेंस ट्रेवल्ड, यानी दैट इज द स्पीड इट ट्रेवल्स. Distance traveled by satellite is equal to circumference of the orbit, which is equal to 2 pi r. Pi is equal to 22/7. We fill the values and the result is before us. And average speed is the total distance divided by total time. This is the average speed. This is the total time. And the average speed is this. And if this figure is in kilometer per hour, if we want to calculate in kilometer per second, we will have to divide the relevant figure by
3600 seconds before 1 hour has 3600 seconds. So the net answer is 3.07 kilometers. इस क्वेश्चन में आपको बताया गया है कि एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो है वो सर्कुलर ऑर्बिट जिसका कि रेडियस दिया हुआ है वो उसमें मूव कर रहा है. आपको स्पीड कैलकुलेट करनी है क्योंकि उसको अर्थ के इर्द गिर्द घूमने में 24 आवर्स लगते हैं. आपके पास रेडियस दिया हुआ है, आपके पास टाइम दिया हुआ है, आपने डिस्टेंस ट्रेवल जो है आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो कर रहा है उसको कैलकुलेट करना है. उसकी वैल्यू होती है 2πr. आपने रेलिवेंट फिगर्स को फिल करना है तो आपकी जो डिस्टेंस ट्रेवल आ जाएगी दैट वो आएगी 24 किलोमीटर की. आपने एवरेज स्पीड को कैलकुलेट करना है तो आपको इसको टाइम से डिवाइड करना होगा जो कि 24 आवर्स हैं. और ये जो आपके पास आंसर आएगा वो किलोमीटर पर आवर में आएगा. आपको इस फिगर को किलोमीटर पर सेकंड्स में कैलकुलेट करना है तो आपको इसको 3600 सेकंड से डिवाइड करना पड़ेगा. इफ यू लाइक अवर वीडियो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवर चैनल. थैंक यू.